सुंदर वन जंगल में बहुत सारे पशु पक्षी रहते थे। उसी जंगल में लाडो नाम की एक चिड़िया अपने 2 बच्चों के साथ रहती थी। लाडो बहुत मेहनती चिड़िया थी। वह सुबह जंगल में जाती, अनाज लाती और शाम को अपने बच्चों को खिलाती थी। पास ही बुलबुल नाम की एक और चिड़िया रहती थी। उसके भी 2 बच्चे थे। बुलबुल का घर मिट्टी का था, इसलिए उसे गर्मी के मौसम में बड़ी राहत मिलती थी। चलो बच्चों, अब नहाने का समय हो गया है, चलो चलो नहाने। नहीं नहीं मम्मी, हमें नहीं नहाना, हम कहीं खेलने भी नहीं जाते और आप हमें रोज नहला देते हो। अरे बच्चों, तुम दिन भर मिट्टी में खेलते रहते हो, इस वजह से गंदे हो जाते हो। अगर रोज नहीं नहाओगे तो तुम्हारे पंखों से बदबू आने लगेगी। बुलबुल के बच्चों को नहाना बिल्कुल भी पसंद नहीं था। बुलबुल बच्चों को स्विमिंग पूल में नहला देती है और उनको छत पे सूखने के लिए खड़ा कर देती है। चलो, अब मेरे काम का समय हो गया। अब जंगल के सारे पक्षी एक एक करके मेरे स्विमिंग पूल में नहाने के लिए आएंगे। बुलबुल बहन, क्या मैं अपने बच्चों को नहला लूं? हाँ हाँ, क्यों नहीं, पर तुम्हें पता है ना, एक बच्चे को एक बेरी। हाँ, पता है। ये लो 2 बेरी। 2 बेरियां। रानो भी अपने बच्चों को नहलाने लगी। धीरे धीरे जंगल के सारे पक्षी अपने अपने बच्चों को नहलाने के लिए बुलबुल के पास आते हैं। लाडो भी अपने बच्चों को स्विमिंग पूल में नहलाना चाहती थी। बोलो लाडो, क्या काम है? बुलबुल बहन, मुझे भी मेरे बच्चों को नहलाना है। हाँ हाँ, क्यों नहीं, लाओ फिर 2 बेरियां। अभी तो मेरे पास बेरियां नहीं है बहन, जब मैं पहाड़ी इलाकों में जाऊंगी तो बेरियां लेके आऊंगी और तुम्हें दे दूंगी। नहीं नहीं, ऐसा नहीं चलेगा। बेरियां नहीं तो स्विमिंग पूल में एंट्री भी नहीं। ठीक है बच्चों, चलो। माँ, हमें भी बुलबुल आंटी के स्विमिंग पूल में नहाना है। लाडो अपने बच्चों को समझाते हुए कहा, नहीं बच्चों, हम नहाने के लिए नदी पर जाएंगे, वहाँ का पानी साफ सुथरा है। लाडो अपने बच्चों को स्विमिंग पूल में नहलाना चाहती थी। बेचारी लाडो कर भी क्या सकती थी। बेरियों का पेड़ ऊंचे पहाड़ियों पे था और लाडो अपने बच्चों को छोड़कर वहां नहीं जा सकती थी। वो अपने बच्चों को लेकर नदी पर आ जाती है और एक एक करके दोनों को नदी के पानी में नहला लेती है। अरे लाडो, ऐसे क्यों उदास बैठी हो? क्या कुछ परेशानी है? अरे नहीं कालू भैया, ऐसी कोई बात नहीं है। सोनू मोनू को बुलबुल चिड़िया के स्विमिंग पूल में नहाना था, लेकिन वो नहाने के बदले बेरियों की मांग कर रही है और अभी तो मेरे पास बेरियां नहीं है। बेरियां लाने के लिए मुझे ऊंची पहाड़ी पर जाना होगा और मैं मेरे बच्चों को अकेला छोड़कर नहीं जा सकती वहां पर। बस इतनी सी बात? मैं हूं ना, मैं पहाड़ी इलाकों में जाकर तुम्हारे लिए बेरियां लाऊंगा। हैं बड़े आए जाने वाले। क्यों जी, आपके पास कोई दूसरा काम नहीं है क्या? क्या बीवी भी नहीं है, बच्चे भी नहीं है? एक काम करो, सारे पक्षियों के काम फोकट में करो। अरे गोरी, मैं तो ऐसे ही कह रहा था, मैं पहाड़ी इलाकों में जाता ही रहता हूँ ना, इसीलिए मैंने ऐसा कहा। तुम ही ना गोरी, बहुत दिनों से जग्गू सेव मांग रहा है, क्या आपने लाके दिया? कोई जरूरत नहीं है किसी का काम करने का, अब सीधा मेरे साथ घर चलो। कालू कौवा वहां से चला जाता है।
मम्मी मुझे भी स्विमिंग पूल में नहाना है। अरे जगू, तुझे नहाने की कोई जरूरत नहीं है, तू तो वैसे भी साफ सुथरा है। लाडो चिड़िया उदास बैठी थी। तभी वहां पर भूरा कौवा आ जाता है। भूरे ने सारी बात सुन ली थी। लाडो, तुम परेशान क्यों होती हो? मैंने अभी अभी सब सुन लिया है। तुम एक काम क्यों नहीं करती? मैं तुम्हारे बच्चों की देखभाल करता हूँ, तुम पहाड़ी इलाकों में जाके बेरिया ले आओ। लाडो को भूरे पर बिल्कुल भरोसा नहीं था, लेकिन क्या करती, उसको अपने बच्चों को स्विमिंग पूल में जो नहलाना था। लाडो ने भूरे से पूछा, तुम मेरी मदद क्यों करना चाहते हो? अरे मुझे भी बेरिया खानी थी, मुझे लगा तुम मेरे लिए भी पहाड़ी इलाके से बेरिया ले आओगी। अच्छा ठीक है, तो मैं चलती हूँ, तुम मेरे बच्चों का ध्यान रखना। लाडो बेरिया लाने के लिए पहाड़ी इलाकों की ओर चल पड़ती है। अरे वाह, ये तो बहुत अच्छा हुआ, मुझे पता चला है पहाड़ी इलाकों की ओर तेज तूफान आ रहा है। मुझे नहीं लगता लाडो उस तेज तूफान में बच पाएगी, और फिर मैं इन दो बच्चों को घर से बाहर निकाल दूंगा और घर पे कब्जा कर लूंगा। लाडो के जाते ही भूरा बच्चों को घर से बाहर निकाल देता है और घोंसले का दरवाजा बंद कर लेता है। इधर लाडो बेरी की तलाश में पहाड़ी की तरफ निकल पड़ती है और देखती है रास्ते में तेज तूफान आ रहा था। अरे ये क्या, बहुत तेज तूफान आ रहा है, मेरे बच्चों का क्या होगा? पर लाडो हार मानने वालों में से नहीं थी। वो लगातार आगे बढ़ती रहती है और देखती है सामने से मीनू मौसी आ रही थी। अरे अरे लाडो, तुम कहाँ जा रही हो? बहुत तेज तूफान आ रहा है, तुम इस तूफान का सामना नहीं कर पाओगी, चलो मेरे साथ घर चलो, जब तूफान रुक जाए तब आ जाना। ठीक है मौसी। वो दोनों वापस और लाडो झोपड़ी में आ जाती है। लाडो, बहुत तेज बारिश हो रही है, तुम एक काम करो, बारिश रुकने तक मेरे ही घर में रुक जाओ, बारिश थमते ही चले जाना। दोनों मीनू मौसी के घोंसले के अंदर चली जाती है। बारिश अपने जोरों पर थी। मेरे बच्चे ठीक तो होंगे ना? इधर बेचारे बच्चे तेज बारिश में भीग रहे थे और वो दोनों पेड़ के एक तने पर बैठे थे जहां बारिश का पानी कम आ रहा था। तभी उनको पेड़ के तने से एक आवाज आती, बच्चों अंदर आ जाओ। इधर भूरा कौवा घोड़े बेचकर सो रहा था। तभी एक तेज हवा का झोंका आ जाता है और भूरे कौवे का घोंसला पानी में गिर जाता है। भूरा घर का दरवाजा खोल नहीं पाता है और वो डूब जाता है। थोड़ी देर बाद बारिश कम होती है। लाडो वापस अपने बच्चों को संभालने घर आती है और देखती है तो क्या, उसका घोंसला तो वहाँ है ही नहीं। वो घबरा जाती है। लाडो को उसके बच्चे नहीं मिलते हैं। तभी उसको मिट्टी में बुलबुल चिड़िया दबी हुई दिखाई देती है। लाडो, लाडो मुझे बचाओ, मेरा मिट्टी का घर बारिश से गल गया और मैं मिट्टी में धंस गई। लाडो अपनी जान की परवाह किए बिना बुलबुल चिड़िया को मिट्टी से बाहर निकालती है। लाडो मुझे माफ कर दो, मैंने तुम्हारे साथ बहुत बुरा व्यवहार किया था। लाडो कुछ ना बोलते हुए वहां से चली जाती है और देखती है पेड़ के तने पे उसके बच्चे बैठे हुए हैं। अरे मेरे प्यारे बच्चों, तुम कहाँ चले गए थे? माँ, हम तुम्हारे जाते ही वो बूढ़े अंकल ने हमें घर से बाहर निकाल दिया था और इन बूढ़ी दादी ने हमारी सहायता की और हमें अपने घर में रखा। आपका बहुत बहुत धन्यवाद माँ जी, आपने मेरी बच्चों की सहायता की, अगर आप नहीं होते तो मेरे बच्चे इस तेज तूफान को सह नहीं पाते। सभी पक्षियों ने मिलकर जंगल के बीचों बीच एक बड़ा सा स्विमिंग पूल बना लिया
और सभी उसमें नहाने लगे। बच्चों, आपको स्विमिंग पूल में नहाना पसंद है या फिर नदी में? अगर कहानी अच्छी लगी हो तो लाइक, कमेंट और शेयर जरूर कीजिए।